तो आज हम रिव्यू करने वाले हैं डाबर हनीटस हर्बल कफ रेमेडी सिरप के बारे में। ये डाबर कंपनी का बहुत अच्छा सिरप है खांसी, जुखाम और सूखी खांसी, खराश के लिए। इसमें आयुर्वेदिक तत्व मिले हुए हैं। डाबर कंपनी का जो प्रोडक्ट होते हैं वो बहुत ही अच्छे होते हैं, तो आप ज़रूर ट्राई करें। तो आज हम आपको बताएंगे डाबर हनीटस कफ रेमेडी नॉन फास्ट रिलीफ नॉन ड्रॉसी फार्मूला हनीटस बेस्ड आयुर्वेदिक सिरप। इसमें तुलसी, मुलुथी, बनस्पा रहते हैं और इधर ये ऐड है। आप सूप भी पी सकते हैं इनका खरीद के। हनीटस हॉट सिप इंस्टेंट आयुर्वेदिक काढ़ा फास्ट रिलीफ। अब हम आपको बताएंगे कि इसे यूज़ कैसे करना है। तो आप ये सबसे पहले यहाँ फोकस करिए। सेफ़ एंड इफ़ेक्टिव, नो अल्कोहल, मतलब इसमें अल्कोहल नहीं है। नॉन एडिक्टिव फार्मूला, इंडिकेशन फॉर कफ एंड थ्रोट मेडिसिन, मतलब बच्चों को 1 टीस्पून 3 से 4 टाइम एक दिन में 3 से 4 टाइम दे सकते हैं। और बड़े लोग 2 टीस्पून 3 से 4 टाइम, मतलब 3 से 4 बार दिन में पी सकते हैं बड़े। ये आप पढ़ सकते हैं डाबर केयर। आप इस पर फूल भी लगा सकते हैं, टोल फ्री नंबर। इसको स्कैन भी कर सकते हैं। सेक इट बिफोर यूज़, जब भी आप इसे यूज़ करें इसको डिब्बी को अंदर से थोड़ा सेक कर लें और इसको सनलाइट से और दूर रखें। इसको ठंडी जगह में स्टोर करें। चलिए तो हम आपको इसका पैसे बता देते हैं। इस तरफ देखिए, इसमें हनी है, रिलीफ कफ एंड थ्रस्ट, मतलब जो कफ अफ होती है उसको हनी सही कर देता है। तुलसी एंटी ट्रसिव, मेलाथी सोर थ्रोट्स लीवर सुनिठी रिलीफ कफ, बनस्पा एक्सपेक्टोरेंट और बाकी जी आप पढ़ सकते हैं। ये इसके पैसे हैं 90 रुपये की आती है 100 ml। चलिए तो खोल के दिखा देते हैं आपको। थोड़ा खांसी आ रही थी इसलिए हम लाए, से सही हो जाती है। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं ऐसी शीशी निकलती है। डाबर हनीटस कफ रिलीफ सिरप। और इसमें आपको मैं 2 ढक्कन पी लेता हूँ। मैं भी 1 ढक्कन पी ले रहा हूँ। इसका देख सकते हैं आप, कलर देख सकते हैं। कलर फ्लैश चला देता हूँ, फ्लैश कलर देख सकते हैं। कलर फ्लैश बंद कर देते हैं। इसको पीते हैं अब हम। बहुत ही अच्छा स्वाद है हनी, और एक आयुर्वेदिक टेस्ट है इसका, बहुत ही अच्छा रियल। तो आप ज़रूर ट्राई करें। आप अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर, जनरल स्टोर से ख़रीद सकते हैं। इसकी प्राइस 90 रुपये बता दी है। 3 साल की इसकी डेट है मैन्युफैक्चरिंग। तो इसको रख देते हैं। आप लोग चैनल को लाइक, मतलब वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।